निसर्गात पुरुष आणि स्त्रीपेक्षा आणखी एक वर्ग अस्तित्वात आहे जो पूर्णपणे पुरुषही नसतो आणि पूर्णपणे स्त्री सुद्धा नसतो अशांना तृतीयपंथी किंवा सामान्य लोक हिजडा जडा म्हणतात तर शुद्ध भाषेत त्यांना किन्नर असं संबोधलं जात किन्नर तुम्हाला सहसा टोल नाक्यावर भीक मागताना दिसून येतात तृतीयपंथीयांच्या जगात त्यांचेच नियम आणि कायदे किन्नरांचा किन्नरांचं अंधारलेलं आयुष्य सोडून सामान्यांप्रमाणे जीवन जगण्याचा विचारही किन्नरांच्या पंचायतला मान्य नसतो नियम मोडणाऱ्यांसाठी शिक्षा पण आहे ती पण चित्र विचित्र भी शिक्षा भीक मागण्याचं आयुष्य सोडून स्वतःच जीवन सुंदर करण्याचा प्रयत्न करणाऱ्या एका किन्नरला इतर शारीरिक आणि मानसिक घटना समोर आली आहे सिटी प्लस चॅनल वर बोलत असलेला हा तेवीस वर्षाचा किन्नर आहे तो चिखलीचा आहे दोनच दिवसांपूर्वी म्हणजे अठ्ठावीस डिसेंबर रोजी आपल्या मित्राला भेटण्यासाठी तो मलकापूरला गेला होता उशीर झाल्यामुळं तो लॉजवर थांबला परंतु त्या ठिकाणी इतर किन्नर आणि आणि काही त्यांनी हो या बाहेर मलकापूरच्या पंतनगर मध्ये एका घरात या किन्नर वर भयंकर लैंगिक अत्याचार करण्यात आले जे केस कापत असतानाचा व्हिडिओ सुद्धा आरोपींनी घेतलाय तो सिटी प्लस चॅनल कडे उपलब्ध झाला हाँ उल्टा जमाना आ गया है गुरु चेले का टकला करना चाहिए तो चेला गुरु का कर रहा है देखो मिया ये रूपी गुरु उसका और ये उसका सज्जन चेला देखो टकला कर रहा है देखो ऐसे जनखों के ऊपर ऐसी बारी आती या किन्नर पर गैंगरेप सुधा करगा पीड़ित किन्नर का मैं मलका मलकापुर में गुरुवार के दिन शाम में मैं अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जा रही थी तय मोगरा और बब बबलू इससे मेरे साथ में मतलब गलत करा मैं प्यार मोहब्बत से घर पे लेके गई और मेरे साथ अत्याचार करा मतलब मुझे बहुत मारा उसने डंडे डंडे से और बाल कटवा दिए बा, मेरे बड़े बड़े बाल का काट दिया उसने और मेरे आंख पे का सोना निकाल दिया और मुझे धमकी दिया मेरे घर वालों को धमकी दिया जान से मारने की धमकी दिया मैं मुख्यमंत्री से मेरी यही निवेदन है कि बस मुझे अन्याय चाहिए अन्याय दो आपको न्याय चाहिए ये कौन लोग हैं क्या नाम है इनके पूरे बताइए मोगरा जान और शहनाज नायक रूपाली है और बहुत आठ डनार है इधर नहीं नहीं आपके साथ में जिन्होंने अत्याचार किया उनके नाम बताइए मोगरा रूपाली सानिया बबली और दो तीन लोग के मुझे नाम नहीं पता है। तो ये किन्नर है स, दो, ती, दो, दो किन्नर है इसमें बाकी सब नकली किन्नर है तो ये नकली किन्नर ने आपके साथ किया या फिर ये असली नकली ने भी किया और असली ने भी किया नकली ने तो मेरे साथ में मतलब रेप करने की भी कोशिश की नकली किन्नर ने रेप, रेप किया मेरे साथ में मेरे में, मतलब जो नकली किन्नर थे दो किन्नर सानिया और बबली इन्होंने मेरे ये जो लोग है नकली किन्नर ये कहाँ पे रहते हैं मलकापुर में पंतनगर में और आप कहाँ के रहने वाले मैं चिकली तो आप उधर क्यों गए थे मलकापुर मेरे फ्रेंड से मिलने के लिए गए थे उसकी तबीयत खराब थी उनसे मिलने के लिए गए थे रात में टाइम होने की वजह से मैंने वहाँ पे लॉज कर लिया था लॉज में रुकी थी तो इन लोगों को पता था आप आने वाले हो इन लोगों को पता था या नहीं पता था ये तो नहीं पता लेकिन ये लोग ने डायरेक्टली वहाँ पे लॉज पे आके मुझे वहाँ से प्यार मोहब्बत से उठा के लेके गया और उनके घर पे जाके डायरेक्टली सब के सब मेरे ऊपर भिड़ गए थे कितने लोग थे आठ दस लोग थे ये करते हुए कुछ बोल रहे थे आपके उनके उनके साथ पुरानी कुछ रंजिश वगैरह कुछ दुश्मनी है क्या आपकी ये तो नहीं है लेकिन मुझे मत, मतलब मैं ये सब टाली बजाना छोड़ना चाहती थी मैं हिजड़ापन छोड़ना चाहती थी तो मेरे से मांग कर रहे थे पचास हजार रुपये दे ड खंड लगता है पचास हजार रुपये दे और तू मतलब उधर कुछ भी करे से अच्छा इसीलिए इसी ये लिए. करते हुए ये अन्याय करते हुए आप पे अत्याचार करते हुए कुछ बोल रहे थे क्या आपको मतलब ऐसे मेरे घर वालों को मारने की धमकी दी मुझे मारने की धमकी दी मैं बस मेरी जान का अगर कुछ होता है या फिर मेरे फैमिली वालों में से अगर कुछ होता है तो इसकी जिम्मेदार सिर्फ मोगरा की नर होगी अभी आपने पुलिस को कंप्लेन दिया है इस बारे में हाँ दिया है तो पुलिस वाले कोई आए थे बयान लेने के लिए सब हो गया सब बयान वगैरह सब कुछ हो गया अभी अभी आपकी तबीयत क्या क्या खराब है क्या हो रही है तकलीफ है आपको मैं मतलब वो अंदरूनी बहुत तकलीफ है मुझे मुझे ना उठते आ रहा है ना बैठते आ रहा है मेरा पूरा शरीर खराब कर दिया अंदर से कितने देर तक तो अत्याचार करते रहे तीन चार पाँच घंटे करते रहे और मुझे नहीं है कि पूरा पूरा दिन दिन मतलब पूरी रात और दिन एक रूम में बंद कर दिया था उन्होंने रात की बात है या परसों रात की परसों रात की परसों रात की रात भर पूरा बाद में कल पूरा दिन भर फिर बाद में आप वहां से निकलने के बाद में पुलिस स्टेशन गए थे पुलिस स्टेशन स्टेशन तो नहीं गई थी मैं मैं सिर्फ अपनी जान छुड़ाना चाहती थी इसलिए मैं हंसी खुशी वहाँ से निकल गई थी उनसे हाथ जोड़ के पैर पड़ के वहाँ से निकली थी और फिर घर पे आने के बाद मैं डायरेक्टली मेरे घर घर वालों ने फैमिली वालों ने मुझे हॉस्पिटल में लाई और अभी आ, मतलब ये कानून कार्रवाई करना चालू की अपना जीव वाँच घायल अवस्थित पीड़ित किन्नर एक डिसेंबर या मध्य नंतर दीड वाजेच्या सुमारास बुलढाण्यात पोहोचला या ठिकाणी जिल्हा सामान्य रुग्णालयात किन्नरला भरती करण्यात आला त्यावर उपचार सुरू आहे माझ्या मुलावर अत्याचार करणाऱ्या मोगरा किन्नर आणि त्याच्या साथीदारांविरोधात कठोर कार्यवाहीची मागणी पीडित किन्नरच्या आईनं केली अंतरी से निवेदन है कि हमारे बच्चे को न्याय दिला हाँ किन्नरों से उन खतरा है जान हम आपको और हमारे परिवार को पूरे हम गरीब है किसने किसने उनके साथ बदसलूकी की मो, मोगरा किन्नर और शहनाज किन्नर और उनके साथी है किन्नर उन्होंने सबों ने करे उसके साथ भूत मारे हमारे बच्चे को और भूत ये भूत घायल करके भेजे वहां से और उसके आंग पे के जेवर भी ले लिए ठीक जग मुझे चक्रव्यूह एकदा का आज शिरला कि अभिमन्यू प्रमाण बाहर पड़ता है ज्या किन्नरवर अनन्वित अत्याचार झाले त्याला सामान्यांप्रमाणे जीवन जगायचं पण किन्नरांची पंचायत त्याला परवानगी देत नाही पोलिसांनी पीडित किन्नरचा जबाब नोंदवलाय आता गँगरेप करणाऱ्या किन्नर इतर साथीदारांवर काय कार्यवाही होते याकडे किन्नरांसह सर्वांच लक्ष लागलंय कॅमेरा पर्सन अजय सह रणजितसिंग राजपूत सिटी प्लस बुलढाणा